हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग गई आशा करता हूँ लोग बढ़ गया होंगे। तो गैस यहाँ पर थंबनेल देख के सुनता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास भी Redmi का 15C डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी Redmi का 15C डिवाइस, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, आने रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इस को 100% फिक्स करना हूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक कर देना, यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन आपकी लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। आपका सवाल है, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है तब से हमारे स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, आ नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई मोबाइल इतना ओल्ड होता जा रहा है, या मोबाइल पानी में चला गया, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। या किसी भाई का सवाल है स्पीकर में धूल मिट्टी भरती चली जा रही है जिसकी वजह से साउंड कम हो चुका है। कोई भी सवाल हो जिससे आपको लगता है आपके डिवाइस में स्पीकर में साउंड आ नहीं रहा है, कम आ रहा है, तो सिंपली मैं आपको लेके चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर। वहाँ पर जो आपको टिप्स एंड सेटिंग बताने वाला हूँ, 7 सेटिंग आपको फॉलो करनी है, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% है, फिक्स हो जाएगा। चलिए यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहली बात आपको आना सेटिंग के अंदर। जैसे आप सेटिंग के अंदर आओगे, सबसे पहले आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा अबाउट फोन का। जैसे किसी भाई का सवाल है बाई चांस कि भाई हमने मोबाइल को तब से अपडेट किया, स्पीकर की आवाज़ कम हो गई है, आ नहीं रही है। तो गाइस यहाँ पर मैं आपको एक ही सलाह दूंगा। आपको पता है रेडमी के डिवाइस में जनरली होता क्या है, अपडेट के साथ साथ कभी कभी बग आ जाते हैं जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने के लिए मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद स्पीकर में आवाज़ कम आ रही है, आ नहीं रही है, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रिलीज करेंगे। उसमें आपके बग हैं प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर इशू होता है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही फिक्स होगा। अगर अपडेट में कोई प्रॉब्लम आई है तो नेक्स्ट अपडेट में ही फिक्स होगी। देन आपको आना नीचे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एडिशनल सेटिंग का, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर आपको जाना है, एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको एस्टेबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन मिलेंगे, जनरल, विजन, हेयरिंग, फिजिकल। आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हेयरिंग वाले पे। जैसे आप हेयरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, आपका एक ऑप्शन दिखाई देगा सबसे नीचे ऑडियो बैलेंस। आपको चेक कर लेना है लेफ्ट है कि राइट है। यहाँ से देखो, यहाँ से क्या होता है, जिन डिवाइस में कोई भी हो रेडमी का डिवाइस, सेम सेटिंग आपको मिल जाएगी। जिन डिवाइस में 2 स्पीकर होते हैं उनका एक स्पीकर आप परमानेंटली बंद कर सकते हो, चाहे वो नीचे वाला हो या ऊपर वाला हो। जिनके डिवाइस में एक स्पीकर होता है तो उसे तो आप परमानेंटली ही बंद कर सकते हो। जिनके में 2 होते हैं उनका एक ही होगा, जिनके में एक ही होता है उनका तो पूरा ही हो जाएगा भाई, क्योंकि एक ही है। तो आप क्या कर सकते हो, इसे आपको डिफ़ॉल्ट पे कर देना है बीचों बीच में, प्रॉपर तरीके से स्पीकर में आवाज़ें आने लगेगी। चेक कर लेना आपका लेफ्ट या राइट तो नहीं है, ठीक है। आपको इसे बीचों बीच में कर देना है। और जिन भाई का सवाल है वो हमारा तो ऑलरेडी बीचों बीच में लगा है डिफ़ॉल्ट पे, तो आप एक बार लेफ्ट या राइट करके दोबारा से बीचों बीच में लगा देना है। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है तो वो आने लगेगा, इतना चेक कर लेना। आपका प्रॉपर तरीके साउंड है, अगर रुक गया होगा तो वो आने लगेगा। एक स्पीकर में नहीं आ रहा तो लेफ्ट या राइट है तो वो चेक कर लेना। देन आपको आना है बैक। अब किसी किसी भाई का सवाल है स्पीकर में पानी चला गया या धूल मिट्टी चली गई, कैसे निकालें, साउंड कम आ रहा है, कुछ भी प्रॉब्लम हो, उसके लिए आपको आना है बैक। आपको किसी एक ब्राउजर पर जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर फर्स्ट नंबर पे, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर ऐड वगैरह आ सकते हैं क्योंकि वेबसाइट, वो देखो हम गूगल पर हैं। देखो ये आपको बटन दिखाई दे रहा है ना, पानी से निकलता हुआ वाटर सा इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी भरा हो निकाल कर फेंक देगा। चलिए हम इस पर एक बार क्लिक करते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको दिखाया, ऐसे आपको क्लिक करना है, काफ़ी लाउड साउंड होगा और 20-20 सेकंड तक 2-3 बार चला देना। पानी भरा हो, धूल मिट्टी हो, सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। आपके स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, बहुत तेज़ हो जाएगा। पानी वगैरह भर चुका है वो निकाल कर फेंक देगा। धूल मिट्टी वगैरह सब कुछ एक तरह से क्लीन एंड साफ़ हो जाएंगे, ठीक है। सॉरी कॉल आ रहा था एंड पता नहीं मुझे, जब भी मैंने ये साउंड पर क्लिक किया था आपको साउंड आया कि नहीं आया। बाई चांस अगर नहीं आया हो, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होता है, धूल मिट्टी वगैरह निकाल कर फेंक देता है। क्यों साउंड मुझे क्यों नहीं आया हो, क्योंकि ऊपर देख सकते हो माइक छपा रहा है, माइक लगा हुआ है मेरे डिवाइस में। तो इस सेटिंग को आपको फॉलो करना है, आपका स्पीकर क्लीन एंड साफ हो जाएगा और आपका स्पीकर प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा।